लालची हाथी। एक जंगल में बॉस्को नाम का हाथी रहता था। वह बहुत लालची था। वह सभी जानवरों से बड़ा था और इस चीज का वह गलत फायदा उठाता था। बॉस्को सभी जानवरों को उसकी सेवा करने को कहता। सभी जानवर उससे बहुत परेशान हो चुके थे। ए खरगोश, इधर आओ, मेरे लिए तुम खूब सारे फल लेकर आओ, जाओ। लेकिन मैं कहीं और काम से। क्या कहा? मेरी बात नहीं मानोगे? आओ इधर आओ, अब मैं तुम्हें नहीं छोड़ने वाला। नहीं, बचाओ बचाओ बचाओ। इसी तरह बॉस्को ने पूरे जंगल में अपना कहर मचा रखा था। एक दिन जानवरों ने बॉस्को के खिलाफ जाने की सोची। बिल्ली ने कहा, ये बॉस्को हमें बहुत तंग करता है। क्या हम कुछ ऐसा नहीं कर सकते जिससे वो हमें तंग करना बंद कर दे? तभी बंदर ने कहा, हो, कुछ तो करना ही होगा, वरना बॉस्को हमें ऐसे ही तंग करता रहेगा। सभी जानवर बहुत सोच विचार करने लगे क्योंकि सभी बहुत परेशान हो चुके थे। तभी अचानक भालू ने कहा, पता है, एक बार एक चूहा बॉस्को के पास से जा रहा था और बॉस्को उसे देखकर बहुत ज्यादा डर गया। ये मैंने खुद देखा है। शायद उसे चूहों से डर लगता है। हमें इस बात का फायदा उठाना चाहिए। एक योजना बनाओ। तभी चालाक लोमड़ी की तरफ सब देखते हैं और लोमड़ी कहती है, अच्छा तो ये बात है। वाह भालू, बहुत अच्छे, तुम बड़े समझदार हो। तुमने एक बहुत अच्छी बात बताई है। अब देखो इससे हमें कैसे मदद मिलेगी। सभी जानवर चूहों के पास गए और बॉस्को के बारे में बताया। हमें तंग करता है, लेकिन तुमसे डरता है। चूहे जानवरों की मदद करने के लिए तैयार हो जाते हैं। बहुत से चूहे एक साथ बॉस्को पर चढ़ जाते हैं और उसे गुदगुदी करना शुरू कर देते हैं। बॉस्को लगातार हंसना शुरू कर देता है, लेकिन उसे बहुत डर भी लग रहा होता है क्योंकि वो तो चूहों से बहुत डरता था। बचाओ बचाओ, जोर जोर से बचाओ बचाओ कहने लगता है और उसकी ये हालत देखकर सभी जानवर जोर जोर से हंसने लगते हैं, लेकिन कोई भी उसकी मदद करने के लिए नहीं आता क्योंकि यही तो समय था जब सब उसकी इस हालत का मजा लेकर अपना बदला ले रहे थे। और उस दिन के बाद से बॉस्को को सबक मिला और उसने जंगल के किसी भी जानवर को अपने मतलब के लिए नहीं सताया। लालची चूहा और कद्दू। एक जंगल में तोची नाम का एक बहुत लालची चूहा रहा करता था। वह एक कद्दुओं के खेत में रहता था और हर बार जब भी कद्दू उगते तो उन्हें खाकर अपनी जिंदगी व्यतीत करता। लेकिन वो हमेशा अकेले ही खाया पिया करता था, कभी किसी के साथ बांट कर नहीं खाता था। उसके इस व्यवहार से उसके बाकी दोस्त बहुत परेशान थे। एक दिन उसके दोस्त ने कहा, ए तोची, जरा हमें भी थोड़ा कद्दू खिला दो, हमें इतने समय से बहुत भूख लग रही है। तोची ने कहा, नहीं, ये सभी तो मेरे हैं, मैं ही इन्हें खाऊंगा, तुम कहीं और जाकर खा सकते हो। एक कौवा आया और तोची के साथ कद्दू खाने लगा। क्या कर रहे हो? तुम्हें पता नहीं, ये मेरा कद्दू है और इन्हें सिर्फ मैं ही खाऊंगा। अरे ऐसा क्यों? धरती पे जो कुछ भी है हम जानवरों और पक्षियों का ही तो है। सब कुछ अकेले खाओगे क्या? हमारे लिए कुछ नहीं रहेगा। चलो चलो, खाने दो मुझे भी। तोची ने कौवे की बात बिल्कुल नहीं सुनी और गुस्से में आकर उसने एक पत्थर उसे मार दिया। गुस्से में आकर कौवा उड़ने लगा, लेकिन तभी कुछ चूहों ने उसे रोका। तोची ने तुम्हें भगाया है ना? हाँ, ये चूहा बहुत घमंडी है, लालची कहीं का। क्यों ना हम मिलकर इसे सीख सिखाएं? ये हमारा दोस्त है। ये मेरा भाई है, लेकिन हमें खाने नहीं देता। चूहे ने कौवे को अपना दोस्त बनाया। चूहा तोची के पास गया और कहा, अरे ओ तोची, जरा वहाँ तो देखना, तुम्हें कद्दू पसंद है ना? तुम्हें उस खेत में जरूर जाना चाहिए। क्या? उस खेत में भी कद्दू हैं? और हाँ, जैसे कद्दू तुम खाते हो उससे 3 गुना ज्यादा मीठे हैं वो। तोची लालच में आया और चूहे की बात सुन दूसरे खेत में चला गया। उस खेत का मालिक बहुत ज्यादा सख्त था
तभी अचानक कौवा वहाँ पहुँचा और जोर जोर से चिल्लाकर मालिक को अपनी तरफ खींच लिया। मालिक भागकर खेत की तरफ आया और तोची उसे खेत में मिल गया। मालिक ने उसे भगा दिया। दूसरी तरफ चूहा और कौवा यह सब मजे से देख रहे। कौवे और चूहे ने तोची के सारे कद्दू खाकर मजे ले रहे थे। वापस आकर जब तोची ने यह देखा, ये मेरे कद्दू हैं, तुमने मुझे धोखा दिया है, अब ये तुम्हारे नहीं हैं, अब हुए हमारे। अपने लालच के चक्कर में तुम दूसरे खेत में जो चले गए थे, पछताना पड़ा ना। तोची को अपने किए का सबक मिला और उसके बाद वो अपने खेत को छोड़कर कभी नहीं गया और अब उसे भी सबके साथ मिल बांट कर खाने में मजा आने लगा। एक मोर की प्रेम कहानी। बहुत दिन पहले की बात थी। एक गांव में टिंकू नाम का एक बच्चा था। उसका एक पालतू मोर था, मीनू। वह बहुत ही सुंदर मोर था। टिंकू उससे अच्छी तरह खेलता था। मीनू नाचता था और खेलता था, लेकिन उसका एक ही कमी था, उसको दूर की चीजें दिखाई नहीं देते थे। वह कभी कभी पेड़ों को पत्थरों से